एक कफ सिरप यानी कि खांसी की दवाई जिसको हर रोज़ लाखों की तादाद में माएँ या बहनें अपने बच्चों को पिलाती हैं, देती हैं जब उनको खांसी या नज़ला इस तरीके की बीमारी हो जाती है। और ये आम बात है हमारे हिंदुस्तान जैसे देश के अंदर। लेकिन क्या हो कि अगर इसी कफ सिरप को पीने की वजह से 25 बच्चों की जान चली जाए। जी हाँ, ऐसा ही हुआ है। मैंने पिछली वीडियो में बताया था किस तरीके से कोल्ड्रिफ नामक एक कफ सिरप की वजह से 25 बच्चों की जान चली गई। ये कफ सिरप सेसान फार्मास्यूटिकल्स नाम की कंपनी जो कि चेन्नई के कांचीपुरम के अंदर मौजूद है वो बनाती थी, जिसको पीने के बाद बच्चों के लीवर और किडनी के अंदर इन्फेक्शन हुआ, उनको डायलिसिस कराने तक की नौबत आ गई और 25 मासूम बच्चों की जानें चली गई। और ये बात यहीं पर नहीं थमी। WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इंडिया से, हमारे देश से क्लैरिफिकेशन मांगा है कि क्या ये दवाई कोल्ड्रिफ नाम का जो कफ सिरप है और देशों में भी एक्सपोर्ट किया गया है या नहीं। अब सवाल ये कि जिस तरीके से ये लापरवाही बरती गई, एक कफ सिरप जिसको डॉक्टर प्रवीण सोनी नाम के एक डॉक्टर ने बड़ी आसानी से लोगों को रिकमेंड किया और लोगों ने डॉक्टर पर विश्वास करके उस कफ सिरप को अपने बच्चों को पिलाया और उनके बच्चों की जान चली गई। और अक्सर बच्चों की जो उम्र थी किसी की 7 महीने, 2 साल, 2.5 साल इस तरीके से थी और मासूम बच्चों की जानें चली गई। अब ये सवाल है कि जो कफ सिरप अभी फ़िलहाल, आपको पहली चीज़ तो ये बता दूं कि इस कफ सिरप की मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर बैन लग चुका है। इसके जो कंपनी के ओनर हैं उनको अरेस्ट कर लिया गया है, उसके स्टॉक को सीज कर लिया गया है, काफ़ी सारे राज्यों में बैन लग गया है। क्या ये अकेला ऐसा कफ सिरप है जिसके अंदर जो ये सॉल्वेंट था, डाइथिलीन ग्लाइकोल नाम का जो सॉल्वेंट है, मैं अगर नाम प्रोनाउंसिएशन गलत है तो माफ़ कीजिएगा, जो इसकी 48.6% मात्रा में पाया गया। इस तरीके के सॉल्वेंट क्या किसी और दवाइयों के अंदर भी है?